ये फूर या डूबी है वो moving on Smugogon. दिलानद में तभी करे रहे हम सारा बेटा उत लाल हो गए कैसे तैसे नहीं होत रही से ऐसे करे ऐसे है 10 मिनट के 7 मिनट हो गया उसके बाद अपलोडेड के बाद लाल पड़ गए वो नेट की वजह से था है। आज का लिखा टाइटल है न्यू जेसीबी न्यू जेसीबी 3DX दिस इज ए मूविंग होत गया ये तो मूविंग ऑन गूगल ट्रांसलेट है तौर में ऐप रख मैं ऐप रखता हूँ सारे बंधन तोड़ के आजा अरे दादा रे खतरनाक खतरनाक रे बांगड़ू रियल टाइम 50,000 अरे दादा रे भारी कड़ी मेहनत लगी पर हाँ हो गए भाई। अब वो लास्ट ईयर में आते हाथी निकल गए पूछी बस बातें। अब ये पूछी बार अपडेट नहीं हो देखे। अरे अपडेट तो होती रहता था अप्लाई करे बार का। कैसे का रिप्लाई जो भेजबो ते कर। अरे यहाँ घंटा कहा था तब मैं घंटा के गा 870 फिक्स होएगा। और काली जुहर के अपडेट नहीं हुए 28-29 आज 2 दिन हो गए आजोग नहीं हुए।
अब काली ज्वार हुई ऐसे कही था भाई मैं